पंजाब हुकूमत जहरीली स्मोक से निपटने के लिए लाहौर में मसनूई बारिश कराने का सोच रही है। ये मसनूई बारिश आखिर है क्या और ये कैसे काम करती है? इस टेक्निक में होता ये है कि एक जहाज के जरिए बादलों पर कुछ केमिकल छिड़के जाते हैं जिनमें सोडियम क्लोराइड, सिल्वर आयोडाइड और कुछ दूसरे केमिकल शामिल हैं। इन केमिकल्स की वजह से बादलों में बर्फ के क्रिस्टल्स बनते हैं और बादल भारी हो जाते हैं और बारिश शुरू हो जाती है। और बारिश बरसने से माहौल साफ हो जाता है और स्मोग खत्म हो जाती है। 1940 में कुछ अमरीकी साइंसदानों ने ये मसनूई बारिश का तरीका ईजाद किया था। बहुत से बाहर के ममालिक में तो ये मसनूई बारिश आम है, लेकिन पाकिस्तान में ये पहली बार कराई जाएगी लाहौर में, और लाहौर के लोग साफ हवा में सांस ले पाएंगे।